अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू के विड चैनल। दोस्तों, आप में से कई लोग जानते होंगे कि यामाहा बाइक्स में जो टाइमिंग चेन का टेंशनर लगा आता है, जो स्टॉक लगा आता है, वो इतना एफिशिएंट नहीं होता है, इतना अच्छे से काम नहीं करता। उसमें स्टेप्स बने होते हैं और बाज़ दफ़ा वो जो टाइमिंग चेन की टेंशन होती है बरकरार सही से नहीं रख पाता, जिसकी वजह से इंजन काफ़ी शोर करता है। कभी कभी ऐसा होता है कि टाइमिंग चेन काफ़ी ज़्यादा शोर करने लगती है, जिसकी वजह से फिर हमें मजबूरन टाइमिंग चेन की जो टेंशन होती है उसको मेंटेन करना पड़ता है। अब ये काम करने से पहले मैं आपको इंजन की साउंड सुना देता हूँ, उसमें टाइमिंग चेन का कितना शोर आ रहा है पहले मैं आपको चेक करवा देता हूँ। जैसा कि आपने सुना कि इंजन में कितना ज़्यादा शोर आ रहा है, लेकिन इसका जो टेंशनर है वो सही से काम नहीं कर रहा। हर दफ़ा ऐसा नहीं होता, कभी-कभी ये टेंशनर सही से परफॉर्म नहीं कर पाता। तो अभी हम इसको मैनुअली इसको सेट करेंगे, इसकी आवाज़ को हम ख़त्म करेंगे। इसका प्रोसीजर काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले हमने टेंशनर के ऊपर जो बोल्ट है 10 नंबर का, उसको हमने खोल लेना है। टेंशनर के बोल्ट को आपने स्प्रिंग और रबर सील समेत बाहर निकाल लेना है। इसके बाद आपने किसी स्क्रू ड्राइवर, लेकिन बेहतर है कि आप स्क्रू ड्राइवर ना इस्तेमाल करें, वो आगे से ज़रा शार्प होता है, पॉइंटी होता है, तो आप कोई एल की यूज़ कर लें। एल की आपने टेंशनर के अंदर डाल देनी है और आपने उसको हल्का सा प्रेस करना है। आपने नोट करना है कि आपको महसूस हो कि हल्का सा एक क्लिक हुआ है, इससे ज़्यादा आपने प्रेस नहीं करना। एक क्लिक तक आपने सिर्फ इसको प्रेस करना है, तो इंजन की साउंड एकदम कम हो जाएगी, वो एक स्टेप आगे हो जाएगा टेंशनर, और टाइमिंग चेन की जो टेंशन है वो मेंटेन हो जाएगी। लेकिन अगर आपने ज़्यादा प्रेस कर दिया तो ये ओवर टाइट हो जाएगा, तो आपने इसका ख्याल रखना है कि आपने सिर्फ हल्का सा प्रेस करना है कि हल्की सी एक क्लिक हो। ऐसा करते ही इंजन का साउंड नॉर्मल हो जाएगा, टाइमिंग चेन का शोर ख़त्म हो जाएगा, और उसके बाद आपने जो टेंशनर का बोल्ट है वो आपने स्प्रिंग और उसकी जो रबर सील थी, जो ओ रिंग थी, उस समेत आपने इसको बोल्ट को लगा देना है, बोल्ट को टाइट कर देना है। लेकिन बोल्ट को आपने ज़्यादा टाइट नहीं करना, ये बोल्ट थोड़ा सा नाजुक होता है। अब मैं आपको इंजन की साउंड सुना देता हूँ, जो कि पहले से काफ़ी कम हो गई है और नॉर्मल हो गई है। तो जैसा कि आपने देखा, अभी इंजन की आवाज़ नॉर्मल हो गई है, साउंड नॉर्मल हो गई है, टाइमिंग चेन का शोर ख़त्म हो गया। तो ये कभी-कभी ये काम करना पड़ता है, क्योंकि इसके जो टाइमिंग चेन का जो टेंशनर है वो बाज़ दफ़ा सही काम करता है खुद से ही, और बाज़ दफ़ा हमें खुद से ही मैनुअली काम करना पड़ता है। अगर आपको इस प्रोसीजर का कॉन्सेप्ट नहीं है क्लियर, अगर आपको टाइमिंग चेन के बारे में इतना नहीं पता, तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। उसमें मैंने डायग्राम बना के सारा समझाया हुआ है कि टाइमिंग चेन क्या होती है और टेंशनर क्या होता है, ये क्या काम करता है। तो वो आप वीडियो देखेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए मालूमाती साबित हुई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, के विड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।